हर हर महादेव गाइस, हमारे यहाँ हुई है बारिश। ये देखिए कितना अच्छा सुहाना मौसम हो गया है। हरे भरे पेड़ पौधे, ये मेरी देवरानी थी। ये देखिए कितने हरे हरे ग्रीन पौधे दिख रहे होंगे आपको। मज़ा ही आ गया। आज का मौसम इतना बढ़िया हो गया था, ठंडा ठंडा कूल कूल सा हमें महसूस हो रहा था। ये देखिए छत पे हमारा थोड़ा बहुत इधर उधर सामान बिखरा पड़ा रहता है। तो ये देखिए आर्यन की मस्ती चालू है बारिश में। एकदम भरपूर मस्ती में है ये, डूबे हुए, ये नहाते हुए। ये देखिए कितना प्यारा मौसम है।